पास ये कस्टमर आया था कि उसके बैट रिपेयर करके दो, तो उसकी बैट है जो कि बिल्कुल ही देसी तरीके से बैट को रिपेयर किया है। तो गाइस बैट तो पूरा रिपेयर हो गया है, देखो देखो इधर 2 किले लगाए और इधर 2 किले। अब इस बैट को सिंपली हम धूप में रखेंगे, तो धूप में रखने के बाद अच्छे से सूख जाएगा। उसके बाद से निकाल के और उसके ऊपर जो थोड़ा बहुत दिख रहा है थोड़ा क्रैक बुक, वो सब कुछ प्रॉपर से ठीक करेंगे, पत्रे के ऊपर डालेंगे इसे।